मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चिंग सिस्टम किसी भी देश की आर्टिलरी को सबसे ज्यादा मजबूती देती है। पिनाका भारत में ही बनाई गई एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चिंग सिस्टम है जिसे डीआरडीओ ने तैयार किया इंडियन आर्मी के लिए। पिनाका का मार्क 1 वर्जन 40 किलोमीटर और मार्क 2 वर्जन 75 किलोमीटर तक की मारक क्षमता रखता है। 12 बैरल की ये मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चिंग सिस्टम 44 सेकंड में अपने पूरे 12 बैरल्स खाली कर सकती है।